everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Garima. Hope everyone is doing well and safe. So yes, I'm back with another video, and today's video is all about how to do a perfect winged eyeliners. Yes, aap सभी ने, बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि मैं विंग्ड आईलाइनर कैसे करती हूँ अपने आई मेकअप के लिए. सो मुझे लगा कि ओके, लेट्स यू नो, मैं आपको आज करके दिखाती हूँ सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड दैट हाउ आई डू अ विंग्ड आईलाइनर. सो यस, इफ़ यू आर न्यू टू माय चैनल, प्लीज़ गो एंड हिट द सब्सक्राइब बटन एंड हिट द बेल आइकन ऑल्सो, सो दैट वेन एवर आई एम पोस्टिंग अ वीडियो यू विल बी गेटिंग अ नोटिफिकेशन फॉर दैट. एंड इफ़ यू ऑलरेडी सब्सक्राइब टू माई चैनल, थैंक यू सो मच एंड इट रियली मीन्स अ लॉट टू मी. सो यस, विदाउट वेस्टिंग एनी मच टाइम, लेट्स स्टार्ट टुडेज. Okay, for today's video, I'm gonna show you the two tips that how I do a you know, perfect winged eyeliners, one with the help of, you know. Okay, so today I'm gonna show you the two way how I do a wing eyeliners, one with the help of this sellotape which I used in the last video. And if you haven't watched that last video of mine, that how to do your half cut crease, I'm gonna put the link in description box so that you can go and check out. And yes, this is the half tape which I'm gonna use today. And the another way how I do a you know, wing eyeliners, very simple, very easy, aap sabhi ke ghar mein ho ye hoga. This is the matchstick, if you can see that. So I'm gonna use this matchsticks to, you know, draw a line for that. So let's first start with the, you know, this sellotape. So again, I'm gonna just take this, I'm gonna cut this one, and same funda, because I, as you can see that I already done the base for my makeup. So maine chahti ki mera base nikal jaye tape ki stickiness ki wajah se. So main isko apne haathon pe rub karungi so that iska stickiness nikal jaye. And then we are going to apply on our eyes. So I'm just going to apply here. ये ऑलरेडी मैंने चिपका लिया है. एंड आप आईलाइनर किसी भी, कोई भी आईलाइनर यूज़ कर सकते हैं. टुडे आई एम गोना यूज़ दिस नेक्स पेंसिल आईलाइनर. यू कैन ऑल्सो यूज़ द जेल वन, और यू कैन ऑल्सो यूज़ द लिक्विड आईलाइनर ऑल्सो. सो आई एम गोना शो विद दिस वन. सो नाउ व्हाट आई एम गोना डू इज gonna draw, you know, draw the line. So from here, okay, so once I'm done with drawing the line, I'll start doing my eyelid area. So we'll start from the hair. So aap yahan se start karte hue apne eyelashes ko, eyelashes line ko follow karte hue aap सेम यहाँ तक ज्वाइन करेंगे. सो वंस इट इज ज्वाइन, जब आप इसको ज्वाइन कर देते हैं, तो आपको ये जो लाइन हमने क्रिएट किया है, इसके हाफ वे से हम इसको अपने आईलैशेस लाइन के साथ ज्वाइन करेंगे, लाइक दिस वे. आई एम गोना यूज डू इट ऑन द कॉर्नर. आप जितना मोटा या पतला करना चाहते हैं, इट्स अप टू यू, आपको कितना मोटा पसंद है. सो यूजुअली आई लाइक लिटिल, यू नो, थिक ऑन माय आईज. सो मैं उसको मोटा करूँगी. जस्ट आई एम फिलिंग इट. एंड नाउ आई एम गोना रिमूव दिस लाइन एंड रिमूव दिस टेप. एंड देन अगर थोड़ा भी उसके वो है, तो हम उसको वो करेंगे. यू कैन सी, सो यू ऑलरेडी, वी ऑलरेडी हैव अ लाइन. नाउ आई एम गोना मैच विद दिस द लोअर लैश लाइन. अब अपने लोअर लैश लाइन से मैच करते रहेंगे. सो यू कैन सी हाउ, यू नो, इट लुक, इट इज लुकिंग. So this is the one way which how I do a wing eyeliners. So you can see that it's perfectly, you know, you can see
it's perfectly going up, and this is the one way. The another way which I'm going to show you that how I do a winged eyeliners for my eyes. So this one is the matchstick one, as I told you. So I'm going to take this matchstick, and in the one side, with the help of this eyeliner pencil, aap us pe jis tarah se karenge. And after doing that, I'm gonna put on the corners of the my eyes. So lower lash line हमेशा, like आप सभी को हमेशा ये ध्यान में रखना है कि wing eyeliners की line हमेशा lower lash line से start करते हुए जानी चाहिए. So using मैं अपने corners में इसको ऐसे dab. See, अब ये जो line है मैं इसी को follow करूँगी और corner पे थोड़ा सा मैं इसको pointed करूँगी. And now again the same process which I have done in the other eye, same उसी तरह हम पहले अपने lash line को draw. हम सेंटर से मैच करेंगे दिस वे. यू कैन सी आपने सेंटर से मैच किया एंड दैट्स इट. एंड नाउ आई एम गोना क्लोज माय आईज और आप उसको can see how perfectly एक लाइन से आपने ये क्रिएट किया. एंड आप देख सकते हैं hardly it took me you know 10 minutes to create this wing eyeliners, if you can see. So आपने देखा कितनी quickly मैंने एक साइड का wing eyeliners मैंने सेलो टेप की हेल्प से किया है और दूसरी साइड का मैंने एक मैच स्टिक इतनी छोटी सी मैच स्टिक की हेल्प से किया. और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट विंग आईलाइनर्स बने हैं. और बॉक्स टू मी ये बहुत ही इजी है, आप बहुत ही आराम से कर सकते हैं. आप चाहे तो वेज स्टिक की हेल्प से करिए, चाहे सेलो टेप की हेल्प से करिए. एंड आई एम डन विद माय यू नो विंग आईलाइनर्स. सो आई एम गोना कंप्लीट दिस विद मस्कारा. आई एम यूजिंग दिस रेमली लंडन मस्कारा. एंड तो आपने देखा कितने इजी और सिंपल वे में मैंने इस लुक को क्रिएट किया है, सिर्फ दो चीज़ों की हेल्प से. एक स्टिकी टेप और एक मैच स्टिक जो कि हर किसी के घर पे मिल जाएगी. सो यस, आप लोग भी इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करिएगा एंड मुझे बताइए आपका विंग आईलाइनर कैसा बना. एंड यस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और कमेंट करना ना भूलें. एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गो एंड सब्सक्राइब द चैनल एंड हिट द बेल आइकन सो दैट व्हेनेवर आई एम पोस्टिंग अ वीडियो यू विल बी गेटिंग अ नोटिफिकेशन फॉर दैट. टिल द टाइम I'll come with some other video and vlog. Bye-bye.